અંજલિ પોતાના પરિવાર સાથે નવસારી બજાર વિસ્તારમાં આવેલા કાર્તિક એપાર્ટમેન્ટમાં રહેતી હતી તેના પરિવારમાં માતા એક બહેન અને ભાઈ છે અને અંજલિની સગાઈને એક વર્ષ થઈ ચૂક્યું હતું આ આપઘાતની ઘટનામાં એક ગંભીર વળાંક આવ્યો જ્યારે અંજલિએ આપઘાત કરતા પૂર્વે પોતાના ઇન્સ્ટાગ્રામ એકાઉન્ટ પર એક ભાવુક પોસ્ટ મૂકી હતી પોસ્ટમાં લખ્યું હતું આજે તે અહેસાસ કરાવી દીધો કે હું તારા માટે કંઈ જ નથી જેનાથી તેનું અંતર અને માનસિક દબાણ સ્પષ્ટ દેખાય છે અંજલિનું મૃત્યુનું ચોક્કસ કારણ હજી સ્પષ્ટ થયું નથી જોકે અઠવા પોલીસ વિવિધ દ્રષ્ટિકોણોથી તપાસ શરૂ કરી છે સમગ્ર મામલે પોલીસ દ્વારા ફોરેન્સિક અને ડિજિટલ સબૂત પણ એકત્રિત કરવામાં આવી રહ્યા છે જ્હોન ફોરના ડીસીપી વિજયસિંહ ગુર્જરે જણાવ્યું કે અમે અંજલીના પરિવારજોના નિવેદન અને ઇલેક્ટ્રોનિક ડિવાઇસના આધારે તપાસ આગળ ધપાવી છે પોલીસ દ્વારા આપઘાતના ચોક્કસ કારણ જાણવા તે દિશામાં તપાસ ચલાવી રહ્યા છે अंजलि अचानक अवस्था की मॉडलिंग जगत में की लागण प्रसरित है और निकटना मित्रों सह ते आ, और सहकर्मियों आत्मा ने शांति मिले प्रार्थना करी सात और आठ तारीख की रात को सूरत सिटी के अठवा पुलिस स्टेशन विस्तार में कार्तिक अपार्टमेंट जो नवसारी बाजार में है वहाँ पे रहने वाली एक मॉडल जिसका नाम अंजलि बहन अल्पेश भाई वरमौरा है ये तेईस साल की है और फ्रीलांस मॉडलिंग का काम करती है उन्होंने दुपट्टे से खुद को हैंग करके और सुसाइड कर लिया और इसका अभी एडी एक अठवा पुलिस स्टेशन में लिया गया है और आगे का इन्वेस्टिगेशन चालू है ये पिछले कई वर्षों से मॉडलिंग का काम कर रही है और अभी तक जो पता लगा है चार स्टूडियो हैं जो जिनके साथ में ये जुड़ी हुई है एक रेवेन्यू बॉय अलका यूजर स्टूडियो है एक पी स्टूडियो है स्टूडियो डॉट है एक एक सरदार मार्केट के पास में एक स्टूडियो और है जो भी फ्रीलांस मॉडल्स को काम देता है तो इन स्टूडियोज़ के साथ ये जुड़ी हुई थी और उनके साथ काम कर रही थी उस रात को इसकी सगाई हो रखी है अभी शादी होने वाली थी पर इसकी जो होने वाली सास है उनकी डेथ हो गई इस वजह से शादी है वो अगले साल में करने वाले थे फियानसे के साथ भी रात को बात हुई थी पर उस बातचीत में भी हमने पूछताछ किया तो फियानसे का भी कहना है कि इस तरह का मुझे कोई स्ट्रेस जैसा या वो कोई तनाव में है ऐसा मुझे नहीं लगा और उसने मुझे बुलाया ज़रूर था कि मुझे मिलना है घर आ जाओ पर वो अपनी उसकी दुकान है लारी गला है एक गला है चाय का और दूसरी चीज़ों का उस पर बैठा था तो वो छोड़ के नहीं जा पाया पर उसको इस चीज़ का आइडिया नहीं था कि ये इतनी तनाव में हो सकती है या सुसाइड जैसा कदम उठा सकती है बाकी उनका सी डी आर और आईफोन है उसके पास में तो फेस लॉक और पासवर्ड लॉक है वो पासवर्ड किसी के पास में भी नहीं है अभी हम लोग तपास कर रहे हैं अगर कोई क्लोज़ फ्रेंड के पास में या फैन से कोई पासवर्ड याद नहीं है तो हम लोग एक बार ट्राई कर रहे हैं उसमें से अगर कोई डाटा रिकवर होता है फिर उस फ़ोन को एफ भेजा जाएगा सी डी आर उसका आगे आए सी डी हम लोग एनालाइज़ कर रहे हैं उसमें जो भी निकलेगा कि रात को किस किस से बात हो रही थी मैक्सिमम कॉल किसके साथ में थे वो सब चीज़ों की तपास की जाएगी और उसके बाद में आगे बढ़ा जाएगा